अनगा देसाई किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं आयुर्वेदिक काढ़ा। अभी ठंडी का मौसम चल रहा है तो ये थोड़ा सा काढ़ा पियेंगे थोड़ा अच्छा भी लगता है। तो उसके लिए ये सामान है। ये मैंने तुलसी ली है, बेल, दुर्वा, ये एक बड़ा चम्मच धने लिया है और ये आधा चम्मच शक्कर, और इसमें मैंने पानी लिया है, ये 2 गिलास ऐसे पानी लिया है। अभी हम ये पानी लिया, ये गैस पहले चालू करेंगे। गैस अभी बढ़ाया है, तब तक पानी गर्म होने तक ये बेल, तुरवा, तुलस ये हम धोके रहेंगे, धोके लेंगे। ये बेल ऐसा 3 दल का ही लेना है, ये ऐसा। तुलस तो सॉरी, ये भी हम लोग ये तीनों धो के लेंगे पानी से। ये धो के लिया, अभी ये पानी उबालने के लिए रखा है, इसमें ये डाल देंगे। और ये धनिया डालेंगे, धने डालेंगे और थोड़ी सी शक्कर डालेंगे। आप चाहे तो इसमें शहद भी डाल सकते हैं, आधा चम्मच, लेकिन मैंने शक्कर डाला है। अभी ये 2 गिलास पानी लिया है। अभी इसका 1 गिलास पानी होने तक इसको उबालेंगे। तेज आंच पे पहले उबालेंगे। उबालना शुरू होगा तो हम आंच थोड़ी धीमी करेंगे। अभी देखिए ये उबालना शुरू हुआ है, तो अभी थोड़ी सी हम आंच धीमी करेंगे, मीडियम आंच रखेंगे और 2-3 मिनट उसको उबालेंगे। अभी 2-3 मिनट हो गए। अभी इसमें हम लोग ये आधा चम्मच जेस्टीमट पाउडर है, वो डालेंगे। और 1 मिनट तक उबालेंगे। आप उबालते हुए आप सूंघ सकते हैं, अच्छी स्मेल आ रही है। ज़्यादा आगे मत जाइए, भाप आ रही है। अभी गैस बंद करते हैं। फिर से अभी हम 1-2 मिनट हम लोग रुकते हैं, क्योंकि इतना गर्म तो हम लोग पी नहीं सकते, इसलिए 2 मिनट रुकते हैं। उसके बाद में छान कर लेंगे और पिएंगे। अभी 1-2 मिनट हो गए, इसकी गर्मी भी कम हो गई है। अभी इस छोटे प्याले में हम लोग छाछ लेंगे। ये इतना नहीं पीना है, ये इससे थोड़ा कम, आधा पौना पेला ये लगाए ना, उतना लेके पीना है। थोड़ा गरम गरम ही पीना है, तो गले को भी अच्छा लगेगा और थोड़ी खांसी हो गई तो उसे भी आराम मिलेगा। धन्यवाद।